अब वीडियो मैं अपलोड करूंगी। बना वीडियो इनकी क्योंकि तुम्हारी अपने डब्बे में नहीं जा सकते क्या? बना वीडियो इसमें। ये क्यों लगा भाई? ये क्या हो गया? अब मुंह दिखा ना सामने आके। बोल रहा था अब मुंह दिखा सामने आके। ये क्यों लगा हुआ है? ये ज्यादा आपने तो शर्म आनी चाहिए। आप इतने पर्सन हो। पुलिस वाले ये पुलिस वाला ही हो रहा है। चारों और चढ़ावा गेला। पहले क्यों नहीं उतार दिया आपने? जब से चढ़े हैं ना तब सही है। जब तक तो सारे बोलते हो तुम लोग बोल क्यों नहीं रहे कि लेडीज सब आएंगे? सारे मुंह लपेट बाजे हैं। दो डब्बे तुम्हें 10 डब्बे छोड़ के अंदर जाओ, खाली है। कमाल करके तुम भी लड़कियों कैसे बोल रहे हो? ये खुद ही कर लेंगे। हेलो नमस्कार साथियों, ये जो अभी आपने एक छोटा सा वीडियो क्लिप देखा, इसके ज़रिए मैं आपसे एक बहुत इम्पोर्टेंट मैसेज, एक बहुत इम्पोर्टेंट बात करना चाहती हूँ। दरअसल ये एक रियल वीडियो क्लिप है जो एक लोकल ट्रेन का आपको मैंने बना के दिखाया है। ये इस लोकल ट्रेन में 12 कोचेज़ हैं, जिसमें से ना 2 रिजर्व्ड होते हैं गर्ल्स के लिए, महिलाओं के लिए, और 10 होते हैं जनरल कोचेज़। और ये जो कोच आपको दिखाया है इस वीडियो में, एक लेडीज़ डिब्बे का है ये। अच्छा, इसमें आपने देखा है कि बिल्कुल लेडीज़ की जगह पर जेंट्स भर भर के इसमें खड़े हुए हैं। और अगर आप ध्यान से देखो ना तो इसमें जब लेडीज़ चढ़ रही हैं तो वो बेचारी, उनको सीट नहीं मिल रही तो वो गेट वगैरह पे खड़ी हुई हैं। और लड़के या जो भी बॉयज़ या जिस भी एज के, कोई एक फ़िक्स एज भी नहीं है, अलग अलग एज के हैं, उनके हाथ कभी किसी लड़की को कहीं पर टच हो रहे हैं, किसी को कहीं पर टच हो रहे हैं। तो गाइज़, क्या आपकी नज़रों में ये सही है? एक बार सोच के जवाब दीजिएगा, क्या ये सही है? अगर आप लोग कोई भी महिला या कोई भी इंसान इसको सही कह दे, तो फिर मेरी आप लोगों से एक दरखास्त रहेगी कि आप जब भी किसी लड़की के साथ कुछ गलत हो जाता है या उसके साथ अपहरण जैसी कोई दुष्कर्म हो जाता है, तब उसके लिए सांत्वना मत दर्शाया कीजिए। तब कैंडल मार्च लेके उसके लिए न्याय की मांग मत किया कीजिए। क्यों कह रही हूँ मैं ऐसा? एक लड़की होने के नाते ही मैं ऐसा कह रही हूँ, बिल्कुल कह रही हूँ, क्योंकि गाइस, गलत की शुरुआत तो यहीं से हो रही है। यहाँ पे हम रोक टोक करते नहीं, यहाँ पर तो हम कह नहीं रहे कि गलत हो रहा है। ये आपके ये जो इतने बड़े बड़े दुष्कर्म हुए, आप लोग उसके किसी लड़की के साथ रेप हो जाता है, उसको उठा के उसका अपहरण कर लिया जाता है, तो वो शुरुआत कहाँ से होती है? यही छोटी मोटी छेड़खानी से, टचिंग से। इसको क्यों नहीं रोकते यार? क्यों राई का पहाड़ बनने क्यों देते हो? पहले उसको जड़ से ही क्यों नहीं ख़त्म करते? हम जब कुछ गलत हो जाता है हम कैंडल मार्च लेके निकल पड़ते हैं, सरकारों पे इल्ज़ाम लगाते हैं। अरे सर, याद रखो, कोई सरकार नहीं आएगी सुधारने, पहले अपने घर से शुरुआत करो। और एक चीज़ और बताऊँ, मैंने तो कोशिश कर ली गई भाई कि एक बनाने की किसी माध्यम से। मैंने तो गलत देखा और ये सिर्फ एक ये नहीं है ट्रेन का केस है, ये हमारे आसपास, जब भी हम इस दुनिया में बाहर निकलते हैं, हमारे आसपास कहीं ना कहीं हमें लाखों ऐसे एग्जाम्पल मिल जाते हैं। देखते हुए लड़के घूरते हुए चले जा रहे हैं, ठीक है, लड़कियों को। अरे क्यों भाई, अपनी जागीर समझ रखा है क्या? लड़कियों को भी पूरा हक है जीने का, कंधे से कंधा मिला के चलने का दम रखती हैं। तो क्यों तुम ऐसे घूरते हुए चले जाते हो, उल्टे अभद्र शब्दों का उपयोग करते हो, उनके लिए कमेंटबाजियां करते हो? जब अपनी बहन बेटी पर बात आती है तब तो तुम्हें गुस्सा आ जाता है। औरों की बहन बेटियां क्या बहन बेटियां नहीं है? ऐसे मैसेजेस गाइज आप लोगों ने बहुत सी वीडियोस में देखे भी होंगे, सुने भी होंगे। तो मैंने भी एक कोशिश की है। तो मेरी आप लोगों से सभी से दरखास्त है कि आज वुमेंस डे के दिन एटलीस्ट आज के दिन, क्योंकि हालांकि वैसे तो भाई 365 के 365 दिन हर एक नारी के हैं, हर एक महिला के हैं, लेकिन फिर भी आज के स्पेशल दिन पे आप एक ये
एक ये शपथ जरूर ले लीजिए कि सिर्फ महिला के साथ नहीं, अगर आपको अपने आसपास कहीं भी कुछ गलत होते नजर आएगा ना, तो आप उसके खिलाफ आवाज़ जरूर उठाएंगे। सिर्फ ये नहीं कह रही कि सिर्फ लड़की के खिलाफ क्योंकि मैं एक लड़की हूँ, नहीं, किसी बच्चे के साथ, किसी बुजुर्ग के साथ, महिला किसी पुरुष का गलत उपयोग करती है तो उस जुर्म के खिलाफ याद रखिएगा, हमारी गीता में लिखा है, जुर्म करने से बड़ा मुजरिम उसे सहने वाला है। तो प्लीज जब भी गलत देखो, अपनी आंखें बंद मत करना, उसके खिलाफ आवाज उठाना।